नमस्ते, मैं निरंजना जोशी और मैं अमिता जोशी, नीराज क्विजिन द फूड स्टूडियो में आपका स्वागत है। आज हम क्या बना रहे हैं? आज हम बना रहे हैं साबुत हरे मूंग के खिचिया। साबुत हरे मूंग का खिचिया, मगर वो तो हमने कभी नहीं बनाया है, हम कैसे बनाएंगे? उसके लिए हमारे पास है रसोई के हुनरबाज। तो आज हम बुला रहे हैं अंबाबेन झांझमेरा और उनकी प्यारी बहू उर्वी झांझमेरा, जिसके साथ आप सब परिचित हो। तो आइए उर्वी जी और अंबाबेन, प्लीज नमस्ते, नमस्ते। आओ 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 आओ, केम छो तुम्हें? आओ आओ। तो आज है अपना ब्यूटीफुल लेडी अंबाबेन झांझमेरा અને એમની બ્યુટીફુલ વો, હંમેશા સ્માઇલિંગ ફેસ સાથે ઉર્વી ઝાંઝમેરા, જેટલી હસમુખી અને ચુલબુલી છે એટલી જ એ હોશિયાર પણ છે। આપકે ફૂડ બ્લોગર કા બ્રાન્ડ કા કુછ બતાએંગે? હા, મેરા પેજ હે, ખાસ કરકે અગર આપકો ટ્રેડિશનલ ડિશેસ પસંદ હે તો ગુજરાતી ટ્રેડિશનલ ક્યુઝિન કે લિયે આપ માય ફૂડ માય વે ઇન્સ્ટાગ્રામ પર ફોલો કર સકતે હે। और सूरत के जो सारे काफे रेस्टोरेंट वगैरह उसकी जानकारी चाहिए तो आप फॉलो कर सकते हैं क्लिकिंग फूड फैशन फ्रॉम सूरत। सो आज हम लोग अंबाबेन से सीखेंगे लीला मगना पापड़, जिसको हम लोग हिंदी में बोलेंगे हरे मूंग का खिचिया। तो चलिए आप हमें सिखाएंगे, तो आज आप हमारे गुरु हुए, ठीक है? तो चलिए हम लोग रेसिपी चालू करें। तो आज है अंबाबेन की करामत। આપણે હંમેશા માપી તોલીને કામ કરતા હોઈએ છીએ, આ બેન અંદાજે કામ કરે છે। અંદાજે 3 લિટર એમણે પાણી મૂક્યું છે, મીઠું અંદાજે નાખશે એમણે, લગભગ 2 મુઠ્ઠી ભરીને અથવા 2 ખોબા ભરીને મીઠું નાખ્યું છે। પ્રમાણ કેટલું છે એ હું તમને પછી જણાવીશ। મીઠા પછી એ ઉમેરે છે સોડાખાર, આ સ્પેશિયલી દ્વારિકાથી સોડાખાર એ લાવ્યા છે, આપણે ત્યાં સુરતનો પણ ચાલશે। હવે તમે જોઈ શકો છો જેવો સોડાખાર નાખ્યો એટલે અંદર ફીણ આવવા માંડ્યું છે, તો ફીણ આવવું બહુ જરૂરી છે, આ રીતે ફીણ આવવું જોઈએ। 3 લિટર પાણી મૂક્યું, 1.5 લિટર પાણી બળે ત્યાં સુધી પાણીને પકવવાનું છે। તમને થશે પાણીને પણ પકવવાનું? હા, પાણીને પકવવું પડે, પાણી ઉકળી ઉકળીને 1.5 લિટર બળે ત્યાં સુધી પાણીને આના ઉપર ચાલુ રાખવાનું છે। તો ચલો પાણીને ઉકળવા દઈએ અને પછી આગળ વધીએ। તમે આને મારવાના છો ઉર્વીને? તો આ શેના માટે લાવ્યા છો? ખીચ્યું હલાવવા માટે। ઓ, તો ખીચ્યું હલાવવા માટે આપણો તવે તો કે વેલણ નહીં ચાલશે। અંબાબેન લાવ્યા છે આવી સરસ લાકડી, તો એનાથી આ દંડાથી એ હલાવશે। તો દરેક એક છે દંડો છે, મમ્મી ઘરે આ સ્પેશિયલ દંડો રાખી છે, જ્યારે પણ પાપડ બનાવીએ છીએ ત્યારે આનીથી જ કમ્પલસરી હલાવવાનું હોય છે। જોયું, એટલે આના 2 ઉપયોગ થાય, પાપડનું ખીચ્યું હલાવવા પણ ચાલે અને બાળકો તોફાન કરે તો મારવા પણ ચાલે, બરાબર ને? અભી હમ કિસે બુલા રહે હે? અબ હમ બુલા રહે હે હમારે એક હોમ શેફ કો, પ્રિયા અગ્રવાલ। નમસ્તે। નમસ્તે, કેસે હો? હેતલ શાહ કો, પ્લીઝ હેતલ આપ આઈએ। નમસ્તે, કેસે હો? બહુત બ્યુટીફુલ લગ રહે હો, આપ અચ્છે લગ રહે હો। ક્રેતા દેસાઈ, ક્રેતા દેસાઈ, પ્લીઝ ક્રેતા જી આપ આઈએ। નમસ્તે, કેસે હો આપ? બઢિયા, આપ કેસે? એકદમ અચ્છે હું। મિસિસ મધુ આહુજા, નમસ્તે। લવલી સ્માઈલ એન્ડ બ્યુટીફુલ। अब जुड़ रहे हैं हमारे साथ इन्फ्लुएंसर, सूरत की एक जानी मानी हस्ती, तो लेट अस इनवाइट हर, रूपल शाह शाह। मैम प्लीज, प्लीज रूपल जी आइए। थैंक यू सो मच। नमस्ते। नमस्ते मैम। नमस्ते मैम, इट इज़ आर ऑनर आप यहाँ पर आए और हमारी ये साबुत हरे मूंग के खींचे की एक्टिविटी में आप हमारे साथ इसमें पार्टिसिपेट कर रहे हैं। गुरु मितुल शाह, हाय। नमस्ते। नमस्ते, તમે આવ્યા અમને બહુ સારું લાગ્યું। થેન્ક યુ સો મચ, તમે બોલાવી અમને બહુ સારું લાગ્યું। મિસ્ટર વત્સલ ઝરીવાલા, નમસ્તે, કેસે હો? એકદમ ફાઇન। ઓકે, તો અબ હમારા જો પાણી હૈ વો ઉબલ ચુકા હૈ, તો અબ ઇસમે જો સબસે પહેલા હમારા ઇન્ગ્રેડિયન્ટ હૈ વો જાયેગા અદરક કા પેસ્ટ હૈ। 2 સે 2.5 ચમચ તક કા મેને ઇસમે અદરક કા પેસ્ટ, ઇસકો હમ
एकदम लास्ट में जब हम आटा डालने वाले होते हैं तभी डालना है, क्योंकि अगर हम पहले डालेंगे तो आपको जैसे पता होगा शायद कि जब हम वो पापड़ जो होते हैं वो सेक कर या तल कर खाते हैं तो सीधा मुंह में मिर्ची लगता है, तो अगर हमने पानी में पहले से ही ये मिर्ची डाल दी तो आपको मुंह में मिर्ची लगेगी। तो इसी के लिए ये एक टिप है कि जब आप आटा डालने वाले हो उससे पहले ही आपको ये सब डालना है। तो 2.5 स्पून मैंने डाला है अदरक और ये 2.5 स्पून जितना मैं डाल रही हूँ इसमें मिर्ची का पेस्ट। ये कौन सी मिर्ची है? ये अपनी सूरती तीखी मिर्च है जो लविंगिया मर्चा। यस ओके। तो अब हम इसमें आटा डालेंगे, थोड़ा थोड़ा करके इसको लगातार चलाते जाना है और हम इसके अंदर आटा डालते जाएंगे। लम्स नहीं होना चाहिए। हाँ, इसको इस तरह से आपको हलाना है एक ही मोशन में कि इसमें लम्स ना हो, और उसके लिए एक्सपर्टीज चाहिए जो हमारे आप देख सकते हैं इनका जो जोर इन्होंने अप्लाई किया है दोनों हाथ लगा के, जो शायद आज इतने हाथ मिलकर भी हम लोग नहीं लगा पाते। नहीं, सच्ची बात है, जो अनुभवी हाथ होते हैं ना उनका हलन चलन ही कुछ टिपिकल होता है। बस तो कितना आटा डालना है ये भी इंस्ट्रक्शन यही देते हैं और कितना नहीं डालना है। तो इस तरह से इसे एक हाथ से एक जन को पकड़ना होता है और जो हिलाने वाला होता है उसको अपना मोशन तोड़ना नहीं होता है, लगातार चलाते जाना है। ये एक टिप है जिसमें जो इसके अंदर आपको लंप्स नहीं होने देंगे। प्लस वन डायरेक्शन, सेम डायरेक्शन आपको फॉलो करना है। फिर ये जैसे ही हिलाते जाएंगे इनको पता चलेगा इसमें और कितना आटा डालना है या नहीं डालना। अच्छा, इसका जो टेक्सचर है वो एकदम डो जैसा, जो अपना आटा होता है वैसा बनाना है। ये एक्सरसाइज आप करोगे तो किसी भी जिम में जाने की जरूरत नहीं होती है, क्योंकि दोनों हाथ, लंग्स, हार्ट, स्पाइनल सबको एक्सरसाइज मिल जाएगी। यस, ये दिखने में जितना आसान लग रहा है शायद उतना नहीं है। नहीं, और ये एक अरोमेटिकल स्पा है, अंदर से जो स्पा की जो हमारी भाप आती है ना आपके फेस को एक ग्लो देती है। yes, yes. अम्बाबेन के फेस पे इतना ग्लो है। ये नेचुरल फेशियल है। चल से तो हमने जैसे इसको हिला दिया इसके बाद हमने नीचे ये आयरन का स्केलेट जो हमारी रोटी की तवी होती है उसको रख दिया है और इसके ऊपर इसको रखेंगे। अब इसको ढक कर हम 5 से 7 मिनट तक इसको ऐसे ही पकने देंगे ताकि ये अच्छे से सीज जाएगी और आटे का कच्चापन निकल जाएगा। अच्छा, ये तवी रख जो हमने लोहे का स्केलेट रखा है वो रखने का रीजन यही है ना कि ये नीचे से चिपकना शुरू नहीं, हाँ, चिपकना शुरू ना हो और स्टीम के माध्यम से ये इसमें थोड़ा बहुत पकता रहे। ओके, तो फ्लेम हमें मीडियम रखनी है, फास्ट? अभी हमारी फास्ट ही है तो फुल भले रहे, फुल चलेगी। तो हमारा पापड़ बनाने का आटा जो कि है खीची वो तैयार हो चुका है, तो अब उसको हमें अच्छे से गूंदना है। तो हम सबसे पहले इसके ऊपर हम तेल लगा देंगे अच्छे से और फिर इसके अंदर हम निकालेंगे हमारा आटा। माने ये एक सीक्रेट है इसका? यस, माने आटा गूंदने का जो प्रोसेस है वो अपने आप में बहुत ही मेहनत वाला है और वो भी एक टिप होता है। अगर जितना अच्छा आप गूंदोगे उसको उतना अच्छा आपका आटा बनेगा और उतने ही अच्छे आपके पापड़ बनेंगे। तो ये जो है आटा जब गर्म है तभी गूंदना पड़ेगा। यस, थोड़ा सा जब गर्म होता है तभी इसको गूंदना पड़ता है। ठंडा होगा तो फिर प्रॉब्लम हो जाएगी, तो फिर लम्स आ जाएंगे। ओके, तो ये हमारा आटा जो अभी भी गर्म है। क्या खुशबू आ रही है, सच्ची में ऐसा लगता है पापड़ नहीं बेलना है, खिचा नहीं बेलना है, यहीं पे मसाला डाल के तेल डाल के नाश्ता कर लेते हैं। अरे वाह, ये तो गरम गरम हम बेलेंगे कैसे? अरे इसको हम थोड़ा सा जैसे इसको गूंदेंगे ना तो ये थोड़ा ठंडा भी होगा, लेकिन इतना भी हमें ठंडा भी नहीं करना है आटा। गरम गरम ही अगर हम पापड़ बेलने लगे ना तो बहुत ही अच्छे होंगे हमारे पापड़। यहाँ पे शॉर्टकट नहीं ले सकते हैं, सभी आटा एक साथ ही गूंदना पड़ेगा। चलो आधा कर दिए, आधा बाद में निकालेंगे, वो नहीं चलेगा। तो टीचर बहुत स्ट्रिक्ट है। यस, कहीं से भी रास्ता नहीं निकलेगा, क्लासवर्क और होमवर्क कंप्लीट करना पड़ेगा, बराबर? यस यस यस। इसको हम देखिए, वाओ, ऐसे वाओ, आज यहाँ पर जो खड़ी हो जाए, हाँ, नीचे ना गिर जाए ना। इसके जो दो छेड़ होते हैं ना वो आप छोड़ पकड़ कर रखिए, एक मिनट। आप ये जोर देख सकते हैं कितनी ताकत लग रही है इसको, हाँ, बेलने के लिए।
और मैं जो सोच रही थी कि हाथ गरम और लाल हो जाएगा वो अभी टेंशन नहीं है क्योंकि हमारे पास कंतान है, एटलीस्ट थोड़ा तो प्रोटेक्ट करेगा। मेरे को ये देख के लग रहा है दिल ले गई कुड़ी गुजरात में, दिल ले गई कुड़ी। ये क्लास के नॉटी स्टूडेंट्स हैं, सबसे थोड़ा मुर्गा, इनको मुर्गा बनाओ। लानी खाई हुआ इनको लो, इतनी मेहनत कर रहे हैं। भाई सामने कहाँ गया फोटोग्राफर, जो दादी ने वेला किधर रखो। देखो पहले बता रही हूँ वो सुन लो आप लोग, अभी इसको सुखाना कैसे। तो ये पहला जो है ना ये अपने पास रख लो, ये वाला दे दो जो सुखा रहा है उसको, और इसको इस तरह से पकड़ के ये इस तरह से, हाँ साड़ी बिछाई हो है ना उसके ऊपर इस तरह से, फिर प्लास्टिक इस प्लास्टिक को धीरे से हटा देना है, ठीक है। सो चलिए शुरू करते हैं हमारा पापड़ बेलने का कार्यक्रम। ये हमने लगा दिया है हमारे दो डबल प्लास्टिक के बीच में, हमने लोहे का सैंडविच बना दिया है और ये कर दिया कवर। अब देखते हैं इसका आउटपुट क्या आता है। जोर लगा के हैया लोई लोई लोई, क्या बात है। लेकिन थोड़ी सी क्रीज आ गई है जो हमारी प्रिंसिपल टीचर अभी मना करेगी कि ये नहीं चलेगा, वापस से दोबारा होमवर्क करना पड़ेगा। कोई बात नहीं, गुड ट्रायल। बा केवू छे? बस सरस थी। सरस छे, सरस छे, सरस छे। क्या बात है, प्लीज नहीं वधारे दबावाएगी। सो ये हो गए हम फेल। चलिए देखते हैं, ये है मेरा दूसरा पापड़। अरे वाह, चलिए अब फिर से पूछते हैं बा को। बा केवू छे? सरस छे। तो जो अगर ये बराबर निकला तो हम पास होंगे। क्या बात, ये टिप ऑफ द डे, अगर अच्छे से नहीं निकल रहा है तो इस पर तेल लगा देना। जो प्लास्टिक प्लास्टिक हो गया इनके देवानो। और पहले क्लोज कर, क्लोज करो, एक क्रीज नहीं पड़ गई सर। हां मोटू जो प्लास्टिक, हां मोटू से दो क्लोज कर, दो तीन अब आने प्रेशर। हां क्या थी चार से नहीं, जिम वाला प्रेशर नहीं, एकदम हाई प्रेशर। ओके लो ऊपर लो गाड़ी। ओके ओके डन, लेट्स सी केओ बहनू जा क्रीज इज नहीं आवे। ओके आले बेटी, हां अमिता, वाओ परफेक्ट परफेक्ट फर्स्ट अटेम्प्ट में एकदम राउंड शेप में आई हुई है। ये घर पे प्रैक्टिस वाले लोग रहते हैं, जो पापड़ बेल लिया कुछ भी कर सकते हैं। पापड़ बनाने से हार्ड हम जिंदगी में बहुत पापड़ बेल है। अब रियल में बेल लो, फल मिल रहा है अभी उसका। वत्सल का बनाया हुआ पापड़ जिसका हम लोग ऑक्शन करेंगे और सबसे ज्यादा बोली लगाएंगे उसको ये दिया जाएगा। बहुत महंगा वाला पापड़ है ये। हालेलुया से आंदे बम्बावन अब आज मां मामले अभी तक तो आ बेनी बच्चे अभी जानी।
ચલો હવે હું ઊભી થઈ જાવ આંટી હવે વાહ રૂપલ વાહ અરે વાહ મસ્ત બન્યો છે તમે શું કહો છો કેવું શું કહો છો એને વણવા દેની આવ્યા છે હમણાં અમારા સાસુ છે મમ્મી ટીચર આવી એમની ટીચર સેન્શન કરાવવાનું છે એવું છે પરફેક્ટ અમે લોકો તો જ્યારે તે કરતા હતા ને તો અમારે તો હજી આટલું થોડું થોડું થતું હતું ને પછી પાછા વણવા બી પડતા હતા પણ આ વખતે હવે મશીન મને લાગે એવા ફાયના છે પણ માં થઈ જાય હા થઈ જાય છે આ બરાબર છે બરાબર ચાલો સેન્શન કરો નો વામડો તમે હજુ મોટો છે આ લુઓ મોટો આપેલો તમને પેલે મારું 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 મોટું છે હજુ બધું છોકરા એક વાર ઓર પ્રેસ કરી લેતા એને સ્ટુડન્ટ સારી મળી ગઈ છે કે તું મારી સ્કૂલ નું નામ રોશન કરીશ ચાલ અમે લોકોએ ખાવાનું છે ને ખાધું બહુ વાર છે મહેનત કર્યા વગર તૈયાર ભાણું બરાબર છે આ પહેલી વાર એવું છે કે અમે લોકો આ બનાવી રહ્યા છે બરાબર છે મહેનત કા ફળ મીઠા કેમ આ ખાંડ ના છે બાર બિચારે છે શું કરે છે આ એક્ચ્યુઅલી સૌરાષ્ટ્રનો નકશો છે બરાબર છે બહુ જાડી છે તો બી ગોલ ની એટલે હવે મારવાનો મશીન વાવે જો આ જો આપતું હોય બરાબર સી પાપડ અંદર ગયા પછી તો મિક્સ અપ થવાનો જ ને એટલે ગોલ હોય કે ચોરસ હોય સુપર આ આપણે જે બનાવી તે જ પાપડી શેકાઈ રહેલી છે સુકાઈ ગઈ છે બરાબર પાપડી સુકાતા 3 દિવસ લાગે છે અને ગરમ ગરમ નવીન શેકેલી પાપડી અને તે પણ સગડીમાં શેકીએ સિગડી પર શેકને કી ભી એક આર્ટ હોતી હે ઓર બા ઇતને અચ્છે સે ઇસકો શેક રહે હે ઓર સિગડી પર શેકી હુઈ પાપડી ઓર ગેસ પર શેકી હુઈ પાપડી કા દોનો કા ટેસ્ટ બહોત ડિફરન્ટ હોતા હે તો આજ હમ એક હિચ્ચે કા બહોત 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 આનંદ ઉઠાને વાલે હે ઓર હમારી એક કોમ્પિટિશન ભી હોગી કે કોન અચ્છી સિગડી પર પાપડ શેક રહે લેટ્સ સી ક્યા બાત હે રૂપલ મેમ પાપડ શેક રહે દેખતે આજ ઇનકા પાપડ કેસે શેક રહે હે क्या बात है देखिए बिल्कुल कच्चा नहीं रहना चाहिए वो एक परफेक्ट पापड़ी की निशानी है सुपर क्या बात है वाह ओ वाह मैंने आटा नहीं खाया किसी से पापड़ खा रही वाह ओ वाओ ओ माय गॉड ये पापड़ टाको है ये नई रेसिपी है पापड़ के टाको क्या बात है तो अभी पापड़ सेक रहे हमारे एक्सपर्ट ये दिख जितना इजी रहा है उतना इजी है नहीं बहुत ही कॉशन से आपको काम करना रहेगा ये बहुत ही ज्यादा गर्म हो जाता है जो हमारा ओ माय गॉड एटलीस्ट टाको तो नहीं बना ओ माय गॉड द अदर टाको इज ऑन द वे